हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ़ यू। प्लॉट जो है ये वेस्ट फेस का प्लॉट है एंड इसका पहले वाला वीडियो मैं अपलोड किया हूँ। जैसे कि अप टू ग्राउंड कॉलम बना हुआ था, उस वक्त प्लिंथ बीम भी नहीं था। और आज इस वीडियो में आप देख सकते हैं प्लिंथ बीम और कॉलम साइज़ यहाँ पर इस तरह से बना हुआ है। देखिए वीडियो को, थोड़ा बहुत कुछ आपको हेल्पफुल हो जाएगा। एंड बीच में वॉल क्यों क्रिएट नहीं किया गया तो उससे आपको एक हेल्पफुल हो जाएगा, फ़ायदा ये दोस्तों। एंड इस तरह से पैसेज एरिया भी दिया गया है, करीब 4 फीट का ऑफसेट एरिया दिया गया है यहाँ पे। एंड सामने उतना कुछ ज़्यादा नहीं है जगह। और ये जो बना रहे शायद स्टेयरकेस के लिए है या फिर सामने जो है 2 दुकान बन जाएंगे। ओके, स्टेयरकेस बनाया तो भी उस तरफ आ जाएगा, सीधा स्ट्रेट टू स्ट्रेट स्टेयरकेस बनाएगा इन फ्यूचर में। एंड ये जो ओपनिंग आप देख रहे हैं ना, ओपनिंग किस वजह से रखा गया उसका एक आइडिया मिल जाएगा आपको इस वीडियो से। एंड ये साउथ वेस्ट फेस का प्लॉट है, तो नॉर्थ और वेस्ट कॉर्नर पर सेपरेट टैंक बनाया जा रहा है। ये जो आप देख रहे हैं ये सेपरेट टैंक है। एंड सेपरेट टैंक से सीधा उधर दूर देख रहे हैं ना, वो आपका वेल, बोरवेल जो चाहे आप नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पर वहाँ पे वेल है। एंड अगर आप नहीं चाहते हैं कि बीच में और वॉल बना के जो है उसको उसके ऊपर या फिर प्लिंथ बीम के ऊपर सपोर्ट देके वॉल बना सकते हैं, तो वो आप सेविंग कर सकते हैं, उसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। और छोटे मोटे प्रोजेक्ट के लिए कोई दिक्कत नहीं रहेगा। एंड इस तरह से यहाँ पर देख रहे हैं आप सामने 2 दुकान। चलिए वॉक थ्रू दिखा दूँगा विद शॉप के साथ। 2 शॉप्स, फ्रंट साइड जो है 2 शॉप है। 30-50 का ये प्लॉट, फ्रंट साइड विद 2 शॉप्स। एंटर हो गए। पार्किंग एरिया सफिशिएंट है, काफ़ी सफिशिएंट है। जस्ट नॉर्मल पर्पज़, सामने आप बाइक वगैरह पार्क कर सकते हैं। और इस एंगल से देखिएगा, 2 BH का पोर्शन इजीली बन जाएगा यहाँ पर। सामने एंटर होते ही इधर तो अब नहीं दे सकते आप एक मेन एंट्रेंस, तो यहाँ पर तो अब नहीं मिलेगा, बहुत कम जगह है। तो मेन एंट्रेंस है, इस तरफ से देखे मेन एंट्रेंस, एक हॉल बन जाएगा, फिर एक बेडरूम, वहाँ पे एक किचन, इधर एक बेडरूम, सो 2 बेडरूम बन जाएगा। इजी है, आप चाहे तो यहाँ से एंट्रेंस दिया जाएगा ऑलमोस्ट, यहाँ से एंट्रेंस। ओके, और जितना भी कंप्लीट है ना, अगर नरम मिट्टी है इस तरह का या फिर थोड़ा बहुत कुछ सॉफ्ट सॉइल है, ऑलमोस्ट यहाँ पर तो हार्ड रॉक हार्ड सॉइल है, तो यहाँ पर प्लिंथ बीम आप डाल सकते हैं। या देखिएगा प्लिंथ बीम कम्प्लीटली ग्राउंड लेवल से, मतलब करीब वो आपका रोड लेवल है, रोड लेवल से ही प्लिंथ बीम डाले गया। रोड लेवल जितना रोड लेवल है ना, सीसी रोड, उसी लेवल पे प्लिंथ बीम, मतलब नीचे ज़मीन के अंदर भी नहीं डाले गया, ज़मीन के ऊपर ही है, ऑलमोस्ट एक 6 इंच ऊपर ही है। ओके, और अब नेक्स्ट सवाल आता होगा, वो वाले कॉलम को प्लिंथ बीम डाले या नहीं। चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा, इधर प्लिंथ बीम नहीं डालेगा। जस्ट जितना भी आउटर जो पोर्शन है ना, पूरा कंप्लीट आउटर जो पोर्शन है, सिर्फ उसी को प्लिंथ बीम डालेगा। एंड बाकी के जो मिडल वाले कॉलम है ना, उसको प्लिंथ बीम नहीं डालेगा। अब क्या करना इस वक्त, तो इसको क्या करना, अब जब ऊपर आ जाता है ना, उस वक्त आप प्लिंथ बीम डाल सकते हैं। तो सबसे बेस्ट रहेगा थरो प्लिंथ बीम डाल दीजिए। थरो यानी कि इसको कनेक्टेड रहना प्लिंथ बीम, तो एक साथ डालना है तो एक साथ डाल दे तो आपको कुछ अच्छा रहेगा, या फिर घर को बिकॉज मजबूती अच्छा रहेगा, स्टेबिलिटी ज़्यादा मिल जाएगा एज़ कम्पेयर टू इस तरह से डालने की वजह से। प्लिंथ बीम का मेन मकसद यही है कि उसको मकसद ये है कि आपका अर्थक्वेक रेसिस्टेंस भी हो जाएगा और इक्वली लोड जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, उससे आपका ही बेनिफिट रहेगा। ओके, मैं बोलने से अच्छा है कि ज़्यादातर आप देख के सीख सकते हैं, वीडियोस को देख के सीख सकते हैं। एंड फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर योर प्रीशियस टाइम। डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, सपोर्ट द चैनल। लाइफ इज़ ऑसम, सिविलाइजिंग प्लान्स। एंड इन फ्यूचर में आपको इसी तरह से कंस्ट्रक्शन रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलते रहेंगे इस चैनल पर। थैंक यू। अब सामने 2 शॉप चाहिए, तो वेस्ट फेस से 2 शॉप चाहिए बोले तो अब इस तरफ से आप नहीं डाल सकते स्टेयरकेस, तो उसकी वजह से जो है सीधा आ जाएगा नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पर।